हेलो। आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद सोनी में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम के बारे में। इसके बारे में अपन जानेंगे कि जो एनटीपीसी का सीबीटी फर्स्ट का जो आंसर की वो आ चुका है, आप सब लोगों ने चेक कर ली होगी। इसके बाद रिजल्ट आना बाकी है, जो उम्मीद है कि नेक्स्ट मंथ के लास्ट तक आ सकता है। इसके बाद में आपका सीबीटी 2 होगा और इसके बाद में सीबीटी 2 के बाद में कुछ एग्जाम है, जो कुछ पोस्टों पर टाइपिंग टेस्ट होगा और कुछ पोस्टों के ऊपर साइको टेस्ट होगा। तो आज की क्लास में हम ये बात करेंगे कि साइको टेस्ट है वो कौन से पोस्ट के लिए होगा और टाइपिंग टेस्ट है वो कौन से पोस्ट के लिए होगा। तो इसके बारे में अपनी जो क्लास है वो होने वाली है। साथ ही साथ अपन इसमें जानेंगे जो साइको टेस्ट होता है इसमें आपको कितने टेस्ट देने होंगे, किस तरह से टेस्ट लगेंगे, उसके बारे में अपन बात करने वाले हैं। उसका जो क्राइटेरिया वो क्या रहने वाला है। साथ ही साथ जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, उन टाइपिंग टेस्ट के लिए जो पोस्टें हैं उनमें टाइपिंग सर्टिफिकेट चाहिए ना चाहिए, उसमें आपका जो हिंदी इंग्लिश की जो स्पीड है वो क्या रहेगी, आपको टाइपिंग हिंदी में करनी होगी या इंग्लिश में करनी होगी। तो कंप्लीट जानकारी अपन इस क्लास में लेने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। पहले अपन ये जान लेते हैं कि टाइपिंग टेस्ट कौन कौन सी पोस्टों के लिए है। तो जो जूनियर क्लर्क कम टाइपिंग पोस्ट है उसके लिए आपका टाइपिंग टेस्ट लगेगा। अकाउंटेंट्स की जो पोस्ट है उसके लिए टाइपिंग टेस्ट लगेगा। जूनियर टाइप कीपर है टाइपिंग टेस्ट लगेगा। और सीबीटी 2 सभी एग्जाम के लिए कॉमन रहेगा। मतलब इन पोस्टों के लिए आपको सीबीटी 2 देना ही होगा। सीबीटी 2 आप क्लियर करने के बाद में आपको यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। आपको यहाँ पे साइको टेस्ट नहीं देना होगा। इन पोस्टों के लिए आपको साइको टेस्ट नहीं देना होगा, सिर्फ आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा और सीबीटी 2 आपको देना ही यहाँ पर पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट आती है टाइपिंग ट्रेन कलर की। ट्रेन कलर के लिए आपको यहाँ पे कुछ नहीं देना होगा, सिर्फ आपको यहाँ पे सिर्फ सीबीटी 2 देना होगा। सीबीटी 2 देने के बाद में आपका जो ट्रेन कलर के लिए जो क्वालिफाई आपकी जो कट ऑफ बनेगी वो सीबीटी 2 के मार्क्स के आधार पे बन जाएगी। आपको इसके बाद में कोई भी टाइपिंग टेस्ट या साइको टेस्ट यहाँ पे नहीं देना होगा। कौन कौन सी पोस्टों के लिए? एक तो ट्रेन कलर के लिए और एक कॉमन कम टिकट कलर के लिए, कमर्शियल कम टिकट कलर के लिए। इन दो पोस्टों के लिए आपको सीबीटी 2 देना है सिर्फ। इसके बाद में आपको ना तो कोई टाइपिंग टेस्ट देना होगा, नहीं आपको यहाँ पे साइको टेस्ट देना होगा। कौन सी पोस्ट के लिए? ट्रेन कलर स्कोर कमर्शियल कम टिकट कलर के लिए। अगली फिर पोस्ट आती है वो आती है ट्रैफिक असिस्टेंट। ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए आपको सीबीटी 2 तो यहाँ पे देना ही पड़ेगा। इसके बाद में आपको कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, मतलब यहाँ पे आपको साइको टेस्ट यहाँ पे आपको देना होगा। कौन सी पोस्ट के लिए आपको साइको टेस्ट देना होगा? ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए सीबीटी 2 आपका बनेगा। सीबीटी 2 के बाद में आपका साइको टेस्ट यहाँ पे देना होगा। यहाँ पे आपको टाइपिंग टेस्ट नहीं देना होगा, सिर्फ आपको यहाँ पे साइको टेस्ट देना ही होगा। और आपकी जो कट ऑफ बनेगी वो सीबीटी 2 और प्लस साइको टेस्ट जो आपका लगेगा इसके आधार पर बनेगी। इसमें अपन आगे बात करने वाले हैं कि आपको सीबीटी 2 से कितने मार्क्स यहाँ पे जोड़े जाएंगे और साइको टेस्ट से आपको कितना परसेंटेज जो वेटेज है वो रखा जाएगा, वो अपन आगे बात करेंगे। अगली पोस्ट आती है गुड गार्ड्स की। गुड गार्ड्स में आपको यहाँ पर सीबीटी 2 एग्जाम देना होगा सिर्फ, और यहाँ पे आपको कोई भी न तो साइको टेस्ट देना होगा, नहीं आपको टाइपिंग देना होगा। गुड गार्ड्स के लिए सिर्फ आपको यहाँ पे सीबीटी 2 एग्जाम देना होगा। सीबीटी 2 के एग्जाम के आधार पे आपकी यहाँ पे कट ऑफ बनकर आ जाएगी। आपको यहाँ पर कोई भी साइको टेस्ट है वो नहीं देना होगा, नहीं आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा। साथ ही साथ जो सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है उसके लिए भी आपको कोई भी साइको या टाइपिंग टेस्ट देने की जरूरत नहीं है। तो याद रखना, गुड गार्ड्स और सीनियर क्लर्क कम टिकट क्लर्क के लिए आपको कोई भी साइको या टाइपिंग देने की जरूरत नहीं होगी। इसके बाद में आती है अगली जूनियर अकाउंटेंट्स असिस्टेंट कम टाइपिस्ट। यहाँ पे आपको टाइपिंग टेस्ट है वो लगेगी। और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, यहाँ पे भी आपको टाइपिंग टेस्ट है वो लगेगी। साथ ही फिर आती है आपकी सीनियर टाइम कीपर, तो यहाँ पे आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा सीबीटी 2 के बाद में। अगली आती है सीए की कमर्शियल अप्रिशिएंट, तो यहाँ पे आपको कमर्शियल अप्रिशिएंट के लिए सिर्फ आपको सीबीटी 2 का एग्जाम देना है। आपको कोई भी यहाँ पे फिर साइको या टाइपिंग टेस्ट देने की कोई भी जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको यहाँ पे सीबीटी 2 एग्जाम देना है। कौन सी पोस्ट के लिए? कमर्शियल अप्रिशिएंट के लिए। अगली फिर आती है स्टेशन मास्टर। स्टेशन मास्टर की पोस्ट के लिए आपको सीबीटी 2 एग्जाम देना ही देना है, साथ ही आपको यहाँ पे साइको टेस्ट भी देना होगा। कौन सा? साइको टेस्ट यहाँ पे देना होगा। कौन सी? स्टेशन मास्टर की पोस्ट के लिए। तो कहने का मतलब अगर आपको साइको टेस्ट की अपन बात करें तो साइको टेस्ट आपको यहाँ पर एक तो देना होगा ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए और एक देना होगा आपको स्टेशन मास्टर के लिए। दो पोस्टों के लिए आपको सिर्फ साइको टेस्ट देना है। ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर, दो ही पोस्टों के लिए आपको साइको टेस्ट देना होगा। रही बात आपकी सीबीटी 2 एग्जाम, तो आपका कौन सा सीबीटी 2 एग्जाम लगेगा? तो यहाँ पे जैसे अब सीबीटी फर्स्ट की जो कट ऑफ आएगी, जब आपका यहाँ पे रिजल्ट आएगा सीबीटी फर्स्ट का, तो इसमें आपके मार्क्स के आधार पे आपको पोस्ट दे दी जाएगी। जैसे मान लो कि आपने स्टेशन मास्टर की पोस्ट ऊपर रखी है, तो अगर आप स्टेशन मास्टर के लिए क्वालिफाई करते हो
तब तो आपको शिफ्ट 2 के लिए स्टेशन मास्टर की पोस्ट है आपको मिल जाएगी और आपको वहाँ पे साइको टेस्ट के लिए जाना होगा शिफ्ट 2 के बाद में। अगर आपको स्टेशन मास्टर की जो कट ऑफ बनती है शिफ्ट 2 के बाद शिफ्ट फर्स्ट के एग्जाम के आधार पर, इसमें आपको स्टेशन मास्टर की आप कट ऑफ पार नहीं कर पाते हो या जो भी कट ऑफ आप पार करती हो तो उस आधार पर आपको जो भी आपका साइको टेस्ट है, जो भी आपका शिफ्ट 2 एग्जाम होगा या आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी, जिस भी पोस्ट के लिए आप क्वालिफाई करते हो वहाँ पर, तो वो आपको टेस्ट वहाँ पे देना ही होगा। गुड गार्ड्स के लिए आपको सिर्फ शिफ्ट 2 देना होगा और सीनियर कमर्शियल कम टिकट कलर के लिए भी आपको सिर्फ शिफ्ट 2 एग्जाम देना होगा। इसके बाद में आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना होगा। अब बात कर लेते हैं कि इसमें आपका जो वेटेज है वो क्या रखा जाएगा। तो अपन यहाँ पे पॉइंट वाइज पहले बात कर लेते हैं। यहाँ पे अपन ऊपर जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, ये दिया हुआ है कि यहाँ पर जो क्वालिफाइंग मार्क्स होगा, जो आपका सीबीटी वो होगा, मतलब साइको टेस्ट होगा, तो साइको टेस्ट के लिए आपको पहले यहाँ पे दिखा हुआ मैंने ऊपर बताया भी था, आपको ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर 2 पोस्टों के लिए आपको सिर्फ साइको टेस्ट देना होगा। ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर 2 पोस्टों के लिए आपको साइको टेस्ट देना होगा। उसके बाद में आपको और पोस्टों के लिए आपको कोई साइको टेस्ट नहीं देना है। साइको टेस्ट का जो क्वालिफाई मार्क्स है वो होगा टी 42, मतलब 42 स्कोर आप यहाँ पे आपको लेना होगा। 42 स्कोर यहाँ पे आपको करना होगा। और आपको कितने टेस्ट देने होंगे, यहाँ पे 5 टेस्ट बेटी टेस्ट लगेंगे। 5 बेटी टेस्ट क्या होती है इसके बारे में अपन आगे बात करेंगे। यहाँ पे आपको कितनी 5 बेटी टेस्ट देने होंगे, 5 बेटी टेस्ट देने होंगे। 5 बेटी टेस्ट क्या है इसके बारे में अपन आगे बात करेंगे, पहले अपन यहाँ पे बात कर लेते हैं। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है कि आपका जो यहाँ पर T42 नंबर आपको चाहिए होंगे, मतलब 42 मार्क्स के आपको पर टेस्ट में चाहिए होंगे। मतलब 5 टेस्ट लगेंगे, 5 टेस्ट आपको क्लियर करने होंगे। 5 बेटी टेस्ट होंगे, 5 बेटी टेस्ट आपको यहाँ पे क्लियर करने होंगे। अगर आप 5 में से एक में भी रह जाते हैं तो फिर आप वहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। तो आपको हर टेस्ट में 5 बेटी टेस्ट लगेंगे। 5 बेटी टेस्ट में आपको यहाँ पर क्वालिफाई करना होगा मिनिमम 42 मार्क्स के आधार पर। बाकी कट ऑफ बनेगी, कट ऑफ के आधार पर वहाँ पे तय होगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे, आप कोई भी कैटेगरी से हो, चाहे आप एससी से हो, एसटी से हो, ओबीसी से हो, या एडब्ल्यू से कोई, या पीडब्ल्यूडी या एक्स सर्विसमैन कोई भी पोस्ट हो, यहाँ पे जो आपका टी स्कोर है वो मिनिमम 42 सबको बराबर चाहिए होगा। तो ये अच्छी बात है। यहाँ पे कोई भी यहाँ पे रिलैक्सेशन आपको रिजर्वेशन के लिए कोई भी आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको रिजर्वेशन का फायदा यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको सबको 42 मार्क्स मिनिमम लेने ही होंगे, चाहे वो कोई भी कैटेगरी का हो। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि किसी के पास कोई जनरल कैटेगरी का हो तो उसके लिए ठीक है, वो मतलब वहाँ पे सबके लिए बराबर ही रखा गया है। तो इस बात का आप ध्यान रखें, क्वालिफाइड मार्क्स सबके लिए बराबर ही रहेंगे। ठीक है, बाकी बात कर लेते हैं इसमें जो रखे, मतलब जो शिफ्ट 2 के बाद में जो साइको टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे वो 8 टाइम्स लोग बुलाए जाएंगे। मतलब एक पोस्ट के ऊपर 8 लोगों को यहाँ पर बुलाया जाएगा साइको टेस्ट के लिए। और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, वैकेंसी स्टेशन मास्टर ट्रैफिक असिस्टेंट ऑफ ईच ऑफ कम्युनिटी, मतलब स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए जितनी टोटल पोस्ट होगी उसकी 8 टाइम यहाँ पे बुलाए जाएंगे साइको टेस्ट के लिए। इसके बाद में क्या दिया हुआ है, सेकंड स्टेट सीबीटी फॉर अमंग द कैंडिडेट्स हु हैव ऑप्टेड इन द पोस्ट ऑफ स्टेशन मास्टर ट्रैफिक असिस्टेंट सच शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट शुड प्रोड्यूस द विजन सर्टिफिकेट। यहाँ पे आपको विजन सर्टिफिकेट लेना होगा। विजन सर्टिफिकेट जो अनेक्चर 6 में दिया हुआ है, मतलब जैसे ही आपका जो एडमिट कार्ड आएगा साइको टेस्ट के लिए उसमें भी आपको साथ में अटैच दिया होगा अनेक्चर 6, या फिर आप इसमें जब नीचे जाएंगे इसे अपने नोटिस में जो आपने एनटीपीसी का नोटिस आया था उसमें भी अनेक्चर 6 दिया हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। उसमें क्या देना होगा, आपका विजन सर्टिफिकेट, कोई भी प्राइवेट डॉक्टर हो चाहे कोई भी गवर्नमेंट डॉक्टर हो, आंखों का आई सर्टिफिकेट के बना के दे वो आपको, कि वो यहाँ पे मतलब आप प्रूफ दे दे कि यहाँ जो आपकी आई विजन है, मतलब आपकी आंखें वो बिल्कुल ठीक है, 6/9 की है या 6/6 की है, जो भी है वो ठीक है। तो इसका विजन सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे बना के लेके जाना पड़ेगा साइको टेस्ट में, तभी आपको साइको टेस्ट में एंट्री दी जाएगी, वरना साइको टेस्ट में आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। यहाँ पे साफ लिखा हुआ है, ओरिजिनल ड्यूरिंग सीबीटी फीलिंग विच दे विल नॉट बी परमिटेड टू अपेयर इन द सीबीटी। अगर आपकी ये नहीं लेके जाएंगे तो आपको यहाँ पे सीबीटी मतलब जो साइको टेस्ट होगा उस साइको टेस्ट के अंदर आपको यहाँ पे परमिट नहीं दिया जाएगा, मतलब परमिशन नहीं दी जाएगी। आपको विजन सर्टिफिकेट लेके जाना ही पड़ेगा, वो कंपलसरी रहेगा यहाँ पर। तो इस बात का आप ध्यान रखें। अगला दिया है, कैंडिडेट विल हैव टू क्वालिफाई टू इन द टेस्ट बैटरीज और सीबीटी फॉर कंसीडरिंग देम द पोस्ट ऑफ स्टेशन मास्टर ट्रैफिक असिस्टेंट। द सीबीटी शेल हैव क्वेश्चंस एंड आंसर ऑप्शन ओनली इन इंग्लिश एंड हिंदी, इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेंगे। द शेल बी नो नेगेटिव मार्किंग, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग कुछ भी नहीं होगी। मतलब आपका जो भी नंबर आपका क्वेश्चन दिए जाएंगे, 15 क्वेश्चन आए, मतलब सबके अलग अलग होते हैं। किसी में 15 क्वेश्चन आ जाते हैं, किसी टेस्ट बैटरी में, किसी के टेस्ट बैटरी में 25 क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी में 30, किसी में 30 आ जाते हैं। तो जो भी क्वेश्चन आएंगे वो आपको दोनों मीडियम हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। साथ ही साथ वहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे करनी की जाएगी। आप जितने सही करेंगे या जितने गलत करेंगे वो आपका हो जाएगा, वहाँ पे अलग अलग हो जाएंगे। बात कर लेते हैं कि इसमें वेटेज कितना होगा, तो 70% वेटेज तो आपका सीबीटी 2 का जो एड होगा और 30% वेटेज आपका साइको का टेस्ट जुड़ेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है, क्वालिफाई इन द सीबीटी विथ 70% वेटेज फॉर द मार्क्स ऑब्टेन्ड इन द सेकंड स्टेज सीबीटी एंड 30% वेटेज ऑफ द मार्क्स ऑन द सीबीएटी मतलब साइको में।
तो 70% तो आपका CBT2 का होगा, 30% आपका साइको का। ये दोनों ऐड होकर आपकी कट ऑफ है वो तैयार होगी मेन कट ऑफ, जिसके आधार पर आपको सिलेक्शन दिया जाएगा। तो आपका जो CBT2 में आप जितना ज़्यादा मार्क्स लेके आएंगे आपको वहाँ पे फायदा होने वाला है, क्योंकि 70% मार्क्स वहाँ से जुड़ने वाला है। और साइको में जितना आप ज़्यादा लेके आएंगे वो भी आपके लिए फायदा होगा, क्योंकि 30% मार्क्स वहाँ से जुड़ के आपकी कट ऑफ है वो मेन कट ऑफ वहाँ पर बनने वाली है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपका जो जो टेस्ट बैटरीज है वो आप कहाँ देख सकते हैं कि टेस्ट बैटरीज क्या होती है। तो इस पे यहाँ पे लिंक दी हुई है जहाँ पर अपन जाने वाले हैं, बात करेंगे। पहले अपन आगे बात कर लेते हैं जो टाइपिंग टेस्ट होती है वो टाइपिंग टेस्ट आपको कितनी चाहिए होगी। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए पहली बात तो यहाँ पे कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया इसमें कि आपको सर्टिफिकेट लेके आना पड़ेगा, कुछ जरूरी नहीं है। आपको सिर्फ यहाँ पे एक फॉर्मेट दिया हुआ है H365 ही, ये आपको यहाँ पे बढ़ना होगा। साथ ही साथ आपका जो स्पीड रहेगी, द कैंडिडेट शुड बी एबल टू टाइप 30 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश एंड 25 वर्ड हिंदी, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको टाइपिंग करनी होगी, जिसमें आपको 30 वर्ड पर मिनट तो आपको इंग्लिश में रहनी होगी और 25 वर्ड पर मिनट इन आपको हिंदी में रहनी होगी ऑन पर्सनल कंप्यूटर ओनली विदाउट एडिटिंग टूल्स एंड स्पेल चेक फैसिलिटी। तो यहाँ पे मतलब आपको एक अच्छी मतलब एक्यूरेसी के साथ, ऐसा नहीं कि आपने वहाँ पे बहुत एक्यूरेसी खराब कर रखी हो, एक्यूरेसी के साथ आपको 30 वर्ड्स पर मिनट एंड 25 वर्ड्स पर मिनट आपको हिंदी टाइपिंग यहाँ पे रखनी होगी। इस बात का आप ध्यान रखें। तो यहाँ पे NH5 ही आपको यहाँ पे भर के लेके जाना होगा। तो यहाँ पे एक टाइपिंग टेस्ट का आपको यहाँ पे प्रोसेस रहने वाला है, कौन कौन सी पोस्टों के लिए रहेगा वहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है। और मैंने यहाँ पे थोड़ी देर पहले ही बताई थी कि टाइपिंग टेस्ट किस किस पोस्टों के लिए रहने वाली है, तो इस बात का आप ध्यान रखें। अब बात कर लेते हैं कि इसमें जो बैटरी टेस्ट क्या होता है। तो अपन इसके बारे में बात कर लेते हैं। बैटरी टेस्ट है वो क्या होता है। ये आगा बैटरी टेस्ट। तो इसमें पहला टेस्ट आता है टेस्ट ऑफ मेजरिंग ऑफ योर इंटेलिजेंस, मतलब आपका जो कितना पकड़ है आपकी मतलब कोई चीज़ में वो आपको दिया जाएगा। यहाँ पे आपको 5 फिगर दिए जाएंगे, 5 फिगर यहाँ पे आपको दिए जाएंगे, 5 फिगर। इसमें से आपको ये देखना है कौन सा गलत। जैसे इसमें 4th नंबर वाला अलग है, क्यों सब में यहाँ पे देखो एक जो बॉक्स है वो अंदर लिखा हुआ, आधा बॉक्स है वो किसी न किसी चीज़ की टच चलेगी। यहाँ पे जो 4th है वो किसी के साथ टच नहीं है। तो ये ऐसा चीज आपको यहाँ पे दिए जाएंगे जो आपको वहां पर तुरंत ही मेजर करना होगा। इसमें आपको टाइम बहुत कम दिया जाता है, सिर्फ आपकी जो माइंड है वो चेक किया जाता है, तो आपको टाइम बहुत कम दिया जाता है। तो आपको उसी टाइम के अकॉर्डिंग आपको पूरा करेक्ट चीज वहां पे बतानी होगी। तो पहला टेस्ट आपको ऐसे आकर आपको दी जाएगी, तो आपको वहां पे देखना होगा। इसके बाद में जो सेकंड टेस्ट होगा, सेकंड बैटरी टेस्ट, उसमें आपको ये ड्रॉ दिए जाएंगे और दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे पूछा हुआ है क्वेश्चन कि यहाँ पर योर टास्क इज टू ब्रिक द टचिंग ब्रिक ऑन द पिल ऑन द हिल ट्रेन, मतलब कब कहना मतलब जो ये वाला पिल है ये कितने के साथ टच है यहाँ पे, 1 2 3 कितने साथ टच है यहाँ पे। तो ये चीज आपसे यहाँ पे पूछी जाएगी कितने के साथ ये टच है। तो ये सारे क्वेश्चन दूसरा ही आता है। तीसरा जो बैटरी टेस्ट होगा वो जो होगा वो यहाँ पे पूछा जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल मतलब जो डिजिट है वो डिजिट दे दिया जाएगा और पूछेंगे कि सामने वाला ठीक है 589 मतलब सही है। 2786 मतलब ये गलत है, क्योंकि यहाँ पे उल्टा ये 68 को 86 कर दिया यहाँ पर, मतलब ये गलत है। 36463 36462 मतलब ये भी गलत है। तो मतलब ये आपको तुरंत काउंट करनी होंगे। अगर ये सही है तो यहाँ पे यस कर दो, ये गलत है तो यहाँ पे नो कर दो, यहाँ पे ये गलत है नो कर दो, ये सही है तो इसको यस कर दो, ये गलत तो यहाँ पे नो कर दो। मतलब ये आपको फटाफट यहाँ पे यस नो आपको टाइप करना होगा, बहुत कम समय दिया जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, आपको उसी टाइम के अकॉर्डिंग आपको अपनी जो माइंड है उसको आपको पूरा प्रेजेंट रखना होगा। अगर आपको थोड़ा सा माइंड डिस्टर्बेंस हुआ मतलब आप बाहर हो गए, इस बात का आप ध्यान रखिए। फोर्थ आपको ये दे दिया जाएगा कि जैसे मान लो ये वाला किससे मैच होता है, ये वाला इससे मैच होता है, इससे मैच कर दो। ये वाला किससे मैच होता है, ये वाला इससे मैच होता है, इससे मैच कर दो। ये वाला किससे मैच होता है, इससे मैच कर दो। ये वाला इससे मैच होता है, इससे मैच कर दो। मतलब आपको यहाँ पे मैच करने होंगे, क्योंकि ए वाला किससे मैच होता है, बी वाला किससे मैच होता है, यहाँ पे आपको मैच करना होगा, तो भी आपको फाट करना होगा। और जो अगर 5th होगा ये आपको यहाँ दिया टेस्ट मेजर योर पर्सनैलिटी। ये आपको यहाँ पे जो आई प्रेफर पीपल यू आर रिवर्ट इट बिटवीन मेक फ्रेंड्स क्विकली, मतलब यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे तो क्वेश्चन आपको यहाँ पे करने होंगे, कौन सा क्वेश्चन यहाँ पर ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। आपको 5 तरह के जो टाइपिंग टेस्ट है वो यहाँ पे आपको 5 बैटरी टेस्ट है वो आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। तो इस बात का आप अच्छे से ध्यान रखिए। तो ये आप 5 टेस्ट है वो आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। तो ये था आज की क्लास जिसमें मैंने आपको 5 टेस्ट के बारे में बताया है, साथ ही साथ कौन सी पोस्ट के लिए कौन सा साइको या टाइपिंग टेस्ट देना होगा, टाइपिंग टेस्ट में कितनी स्पीड चाहिए होगी, साइको टेस्ट क्या होगा, इसके साथ ही साथ जो डिटेल मैंने देने की पूरी ट्राई की है। फिर भी आपकी कोई क्वेरी रहती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। आपकी जो भी क्वेरी होगी बिल्कुल मैं सोल्व करने का पूरा प्रयास करूँगा। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।